अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में एक रेफ्रिजरेटर का रिव्यू दे रहा हूँ। रेफ्रिजरेटर उस कंपनी का है जो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कंपनी है, पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा फेमस है, तो हमारे पाकिस्तान में भी नंबर 1 ब्रांड है। तो आज जो उन्होंने 2026 का न्यू मॉडल लॉन्च किया है जंबो साइज़ का इन्वर्टर में, तो आज मैं आपको वो मुतारफ़ करवा रहा हूँ। हायर कंपनी का है, न्यू लॉन्चिंग 2026, 10 साल कंप्रेसर वारंटी, 3 साल पार्ट्स एंड सर्विस वारंटी है, स्मार्ट इन्वर्टर है और नॉन डिजिटल है। इससे पहले जितने भी इनके मॉडल थे वो ये इसका फ्रिज का खाना है, ये इसका फ्रीज़र का खाना है। इसके ऊपर वाले खाने में 2 शेल्फ हैं, फ्रीज़र में साइड लाइट्स हैं और बहुत डीप है, काफ़ी गहरा है, ठीक है। साइड रैक्स 2 हैं। फिर आप आ जाते हैं इसके फ्रिज वाले खाने में, इसमें 3 शेल्फें हैं, टर्बो है, थर्मोस्टेट है, 3 शेल्फें एंड 2 वेजिटेबल बॉक्स अलग अलग जंबो साइज़ के। साइड रैक्स इसके 6 अदद हैं। अगर आप अपने घर के लिए एक अच्छा रेफ्रिजरेटर लेना चाहते हैं तो मेरा आपको मशवरा है हायर का 538 IP स्मार्ट इन्वर्टर न्यू मॉडल 2026 ये आप ले सकते हैं। बहुत ही आला क्वालिटी का ये रेफ्रिजरेटर है। जब आप ये लेंगे तो आपको लगेगा कि आपके होस्ट ने जो आपको मशवरा दिया है वो वाकई बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है, जो लेने के बाद आपको लगेगा कि वाकई आपने अच्छा फ़ैसला किया है। इसमें मार्केट में 2 कलर अवेल होते हैं, एक रेड और एक ग्रीन। ये ग्रीन है, ब्लैक एंड ग्रीन, एक इनका ब्लैक एंड रेड है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह नई प्रोडक्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़, खुदा हाफ़िज़।